तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Redmi का सबसे बड़ा राइवल जो है इंडिया में वो है Realme, जहां पर हमें Realme की डिवाइस में Redmi से पहले ही वो सारी फीचर्स देखने को मिल जाती है जो कि हम Redmi से एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं और जो Redmi ने अनाउंस की होती है। तो दोस्तों ऐसा ही एक बार और देखने को मिला जहां पर Redmi Note 8 Pro में हमें 64 मेगापिक्सल्स का कैमरा देखने को मिलने वाला था। तो दोस्तों उससे पहले ही Realme ने अपना पहला 64 मेगापिक्सल्स के कैमरे के साथ Realme XT को इंडिया में लॉन्च कर दिया था और उसके साथ Redmi ने फिर से 5G के कनेक्टिविटी के साथ Redmi K30 को दिसंबर के महीने में लॉन्च करने की बात कही थी। तो दोस्तों उससे पहले ही Realme ने अपना पहला 5G डिवाइस को ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है जो कि दोस्तों दिसंबर के महीने में लॉन्च होने वाला है। और दोस्तों ये Realme का पहला 5G डिवाइस होने वाला है जो कि आने वाला है स्नैपड्रैगन के 700 सीरीज के पावरफुल प्रोसेसर के साथ, जो कि आपको डुअल 5G का कनेक्टिविटी देखने को मिलेगा। और उसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन का लगभग हर एक स्पेसिफिकेशन कंफर्म हो चुका है। जैसा कि दोस्तों Redmi K30 में हमें एक डुअल पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों Realme के इस डिवाइस में भी हमें डुअल पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इस डिवाइस का नाम होने वाला है Realme X50, जो कि आने वाला है 5G के कनेक्टिविटी के साथ। और उसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन में आपको 108 मेगापिक्सल्स के पेंटा कैमरे का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के बारे में कि क्या कुछ खास देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में और क्या होने वाला है इसका कंफर्म स्पेसिफिकेशन और इंडिया में इस स्मार्टफोन को कब तक और कितने प्राइस में लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड और डिजाइनिंग से। तो दोस्तों Realme X50 में भी आपको Realme X2 के जैसा ही आपको एक ग्लास बैक का डिजाइन देखने को मिलने वाला है जो कि आने वाला है Corning के Gorilla Glass 6 के प्रोटेक्शन के साथ। और उसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन के बैक साइड में ही आपको 108 मेगापिक्सल्स के पेंटा कैमरे का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। वहीं बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन में 6.5 इंच का एक फुल HD प्लस सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलने वाला है जो कि आने वाला है एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के सपोर्ट के साथ। और उसके साथ ही अगर बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरे की, तो यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन में डुअल सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है जो कि आने वाला है डुअल पंच होल डिस्प्ले के साथ, जहाँ पर आपको प्राइमरी कैमरा 32 मेगापिक्सल्स का देखने को मिलने वाला है और यहाँ पर आपको 2 मेगापिक्सल्स का एक सेकेंडरी कैमरा देखने को मिल जाएगा। उसके साथ ही दोस्तों अगर बात कर ले स्मार्टफोन की प्रोसेसर की, तो दोस्तों Realme X50 में हमें 5G के कनेक्टिविटी वाला एक पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है जो कि होने वाला है स्नैपड्रैगन के 700 सीरीज का पावरफुल प्रोसेसर जो कि ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। और दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली आपको इस स्मार्टफोन में स्नैपड्रैगन के 735 का पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि 5G की कनेक्टिविटी को सपोर्ट करता है। उसके साथ ही यहाँ पर आपको डुअल 5G एनेबल भी देखने को मिलने वाला है, यानी दोस्तों आप इस स्मार्टफोन में डुअल 5G सिम चला सकेंगे। और उसके साथ ही अगर बात कर ले दोस्तों स्मार्टफोन की बैटरी की, तो दोस्तों स्मार्टफोन में आपको 5000 mAh की पावरफुल बैटरी देखने को मिलने वाला है जो कि आने वाला है 15 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ, जो कि आपके फोन को विद इन 1 आवर के अंदर ही फुल चार्ज कर देती है। और उसके साथ ही दोस्तों आप फाइनली बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की रियर साइड की कैमरे की। तो दोस्तों Realme X50 में हमें 108 मेगापिक्सल्स के पेंटा कैमरे का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, जहां पर प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल्स को देखने को मिलेगा। और उसके साथ ही यहां पर आपको 13 मेगापिक्सल्स का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 8 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल्स का एक माइक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल्स का एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में। और उसके साथ ही दोस्तों आप फाइनली बात कर ले स्मार्टफोन की प्राइसिंग और रिलीज डेट की, तो दोस्तों स्मार्टफोन का बेस वेरिएंट आपको 20 से 25 हजार रुपये करीबन देखने को मिलने वाला है जो कि होने वाला है 6GB रैम 128GB इंटरनल स्टोरेज के साथ। और वहीं बात कर ले दोस्तों स्मार्टफोन की रिलीज डेट की, तो दोस्तों स्मार्टफोन को दिसंबर के लास्ट तक चाइना के अंदर लॉन्च किया जाएगा और मोस्ट प्रोबेबली स्मार्टफोन को जनवरी के महीने में इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों यही थी स्मार्टफोन के बारे में कुछ कंफर्म स्पेसिफिकेशन जो कि मैंने इस वीडियो में आपके संग शेयर किया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइल एंड हैव अ ग्रेट डे।